नमस्कार दोस्तों, मैं जगमोहन सचदेवा फिर से स्वागत करता हूं आपका एक्यूप्रेशर की इस ऑनलाइन ट्रेनिंग में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एलर्जिक अस्थमा की। बहुत से लोग जिनको धूल से, मिट्टी से, धुएं से, पॉलन से, चेंज ऑफ सीजन से, हवा से, ठंड से एलर्जी होती है। जैसे ही धूल, धुएं, हवा, पॉलन इन सबके संपर्क में आते हैं तो उससे उनको एलर्जी हो जाती है, छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, ब्रोंकाइटिस हो जाता है, अस्थमा हो जाता है। तो आज का जो हमारा विषय है वो एक्यूप्रेशर के माध्यम से कैसे आप इसका उपचार कर सकते हैं उस पर है। कुछ लोगों को एलर्जिक रिनाइटिस हो जाता है, रोज सुबह उठते हैं और खूब छींके मारते हैं। तो जो मैं अभी उपचार बताने जा रहा हूं, इससे जितनी भी मैंने अभी समस्याएं आपको बताई हैं उन सभी में एक्यूप्रेशर के द्वारा लाभ पाया जा सकता है। इसके लिए आपको 9 बिंदु अपने लेफ्ट हाथ पर और 9 बिंदु अपने राइट हाथ पर ट्रीट करने होते हैं। वो 9 बिंदु की लोकेशन को समझना है। उसकी लोकेशन समझने के बाद किस तरह उस पर उपचार करेंगे उसे समझ लेंगे आप। तो यह है जो मैंने पर्टिकुलर बीमारियां बताई, एलर्जिक अस्थमा, एलर्जिक रेनाइटिस, खूब छींके आना, इवन कईयों का एसिनोफिल्स बढ़ जाते हैं, एसिनोफिलिया हो जाता है, उसकी वजह से उनको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक की प्रॉब्लम्स रहती हैं। तो यह इन सभी समस्याओं में आपकी मदद करेगा। वो 9 बिंदु कौन से हैं दोस्तों, उसको समझते हैं आप। तो जो पॉइंट मैं मार्क कर रहा हूं इसको आप भी अपने हाथ पर मार्क कर लें, या एक हाथ को अपनी कॉपी पर ड्रॉ करके इन बिंदुओं को अच्छे से मार्क कर लें। देखिए, मेरा लेफ्ट हाथ है, तो इसमें जो सबसे पहला बिंदु लेंगे लिवर 3, जो यहां कॉर्नर पर आएगा। जो लिवर 3 बिंदु है, देखिए यहां पर, ये लिवर 3 जो बिंदु होता है ये सभी तरह की एलर्जीज को ठीक करता है। इसके बाद आएगा दूसरा बिंदु SP6, ये मिडिल फिंगर पे इस तरह से आएगा। तीसरा बिंदु लेंगे आप SP10, जो यहां पर मिडिल फिंगर में ही यहां कॉर्नर पे आ जाएगा। ठीक है, लिवर 3 और SP10 ऑलमोस्ट एक सीध पर आ जाते हैं। इसके बाद ये 3 बिंदुओं के बाद 2 बिंदु आएंगे आपके अंगूठे की साइड पर। देखिए, ये आपका थंब है, ये आउटर साइड हो गई, ये इनर साइड हो गई। जो उंगलियों की साइड है वो इनर साइड है, तो इनर वाली साइड पर 2 बिंदु आएंगे, एक इस जोड़ से जस्ट ऊपर और एक ये नेल प्लेट के एकदम साथ में। ये देखिए, ये 2 बिंदु आ गए आपके अंगूठे पर। तो जो 2 बिंदु हैं आपके अंगूठे की इनर साइड पर, 3 बिंदु आपकी मिडिल फिंगर पर, ये हो गए 5 बिंदु। इसके बाद आप हाथ की हथेली की बैक साइड पे आएंगे। देखिए, मिडिल फिंगर एंड रिंग फिंगर की एकदम सीध लें, तो एकदम सीध में यहाँ जहाँ रिस्ट का जॉइंट आ जाता है, इससे हल्का सा मिडिल फिंगर की तरफ, थोड़ा सा अंगूठे की तरफ, तो एकदम सेंटर लाइन से हल्का सा मिडिल फिंगर की तरफ आ जाएगा। ये है UB17 पॉइंट। इसके बाद आप जो मिडिल फिंगर है, इसका जो मिडिल जॉइंट है, इस जॉइंट से हल्का सा ऊपर नाखून की तरफ एक बिंदु आएगा। यह है AD1B, सभी तरह की एलर्जीज को शरीर की ठीक करता है। इसके बाद यहां पे आएगा AD2। ये जो आप ऐसे मुट्ठी बनाते हैं, तो ये हड्डी से जस्ट पहले, मिडिल फिंगर की ये जो हड्डी है इससे जस्ट पहले, और एक AD3, ये हड्डी जहां खत्म हो रही है इसके जस्ट बाद। ये देखिए, तो एक हड्डी से पहले, एक हड्डी के बाद, और तीसरा यहाँ एकदम जहाँ आपका रिस्ट जॉइंट खत्म होता है और आपकी हथेली शुरू होती है बैक साइड पे। तो ये 3 बिंदु यहाँ आ गए, 2 बिंदु अंगूठे पे, 1 बिंदु आपकी मिडिल फिंगर पे मिडिल जॉइंट से ऊपर, और 3 बिंदु सामने मैंने बताए थे, यहाँ लिवर 3, यहाँ SP10 और यहाँ SP6।
इन्हीं पॉइंट्स की लोकेशन को अब राइट हैंड में भी समझते हैं। तो ये आपका राइट हैंड आ गया। राइट हैंड में जो लिवर 3 है सबसे पहले उसको मार्क करते हैं। ये आ गया लिवर 3। इसी की सीध में SP10 तीसरा बिंदु, SP6, ये 3 बिंदु हो गए। इसके बाद एक मैंने बताया था मिडिल फिंगर पर ही आपका ये जो जोड़ है इससे जरा सा ऊपर AD1B एलर्जिक डीजेनरेशन मेरिडियन का 1B पॉइंट। इसके बाद मुट्ठी को ऐसे ही अगर बंद करें तो इस हड्डी से पहले AD2 और इस हड्डी के ख़त्म होने पर AD3 और एक बिंदु जो इसी की सीध पर ऊपर था, जो आपकी कलाई और आपकी हथेली के जॉइंट पर, तो जॉइंट से जैसे ही आप हथेली पर चढ़ते हैं ये बिंदु वहाँ आ जाएगा। तो 3 बिंदु देखिए ये सीध में आ गए, 3 बिंदु यहाँ आ गए आपके मिडिल फिंगर पर, एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये, और एक बिंदु मैंने मिडिल फिंगर को जब इस तरह करते हैं आप तो उसके जॉइंट पर, और 2 बिंदु आपको अंगूठे पे जैसे बताया था कि ये आउटर साइड है, ये इनर साइड है। तो इनर साइड पर जहाँ ये अंगूठे का जोड़ है इसके जस्ट ऊपर, और दूसरा जहाँ आपका नेल प्लेट ख़त्म होती है या शुरू होती है कह लें, तो ये यहाँ पर। तो ये 2 बिंदु, ये 3 बिंदु, 5, एक बिंदु ये 6 और 3 बिंदु बैक साइड पे, ये 9 बिंदु हैं। इन 9 बिंदुओं को अच्छे से मार्क करने के बाद आप एक्यूप्रेशर की जो मशीन है उससे इन हर बिंदु को 15 से 20 सेकंड एक्टिवेट करेंगे। इस वक्त मशीन को आप 1 नंबर पर चलाया करिए और इन बिंदुओं को 15 से 20 सेकंड एक्टिवेट किया करिए। जब 15 से 20 सेकंड आप एक्टिवेट करते हैं तो यहाँ एनर्जी का सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जो भी रुकावट, जो भी ब्लॉकेजेस हैं वो सारी की सारी रिमूव होनी शुरू हो जाती हैं। ये 9 के 9 बिंदुओं को लेफ्ट हाथ पर फिर राइट हाथ पर एक्टिवेट किया जाता है मशीन के द्वारा। उसके बाद इन सब पे आप येलो मैग्नेट विजिबल और वाइट मैग्नेट टचिंग टू द स्किन लगाएंगे। क्यों? क्योंकि एलर्जी है, एलर्जेंस को शरीर से बाहर निकालना है। तो उसके लिए आप छोटी टेप, इस तरह की डॉक्टर टेप लेंगे और इस तरह से छोटी टेप काटेंगे और जो मैग्नेट हैं उनको इस तरह लगाएंगे कि वाइट साइड स्किन को टच होगी और येलो साइड विजिबल रहेगी। जो वाइट साइड है वो स्किन को टच होगी और जो येलो साइड है वो विजिबल रहेगी। तो इस तरह से छोटी टेप्स आपको लेनी है और इन बिंदुओं पर आपने इनको अप्लाई करना है। इस तरह से देखिए 3 बिंदु बैक साइड पे हैं आपके, और जो ये आप मैग्नेट लगाओगे इन्हें कम से कम 6 घंटे तक आप लगे रहने देंगे। तो इसका मतलब है रात को सोने वक्त अगर हम इन मैग्नेट्स को लगाएं और सुबह उतार दें तो वो सबसे बढ़िया है। और एक बिंदु यहाँ जो मिडिल फिंगर के मिड में था, तो अब देखिए एक यहाँ पे पॉइंट आ गया, 3 सामने आ गए, 4, 2 यहाँ आ गए, 6 और 3 यहाँ बैक साइड पे आ गए, 9 बिंदु। इसी तरह 9 बिंदुओं को आप अपने राइट हाथ पर भी लगाते हैं। तो ये जो 9 बिंदुओं पर आप पहले पेन से मार्क कर लीजिए शुरू में, ताकि आपको लोकेशन में कोई दिक्कत ना हो। उन बिंदुओं को अच्छे से मार्क करने के बाद 15 से 20 सेकंड हर बिंदु को मशीन से एक्टिवेट करिए। एक्टिवेट करने के बाद ये जितने बिंदु आपको बताए गए इन सब पे येलो मैग्नेट विजिबल लगाना शुरू कर दीजिए। वाइट मैग्नेट स्किन को टच करेंगे, येलो मैग्नेट विजिबल रहेंगे। इस ट्रीटमेंट को जिस दिन से आप शुरू करेंगे उसी दिन से पेशेंट को, जो एलर्जिक पेशेंट है, जिसको एलर्जिक रेनाइटिस है, एलर्जिक अस्थमा है, जिसके एसिनोफिल्स बढ़ गए हैं, तो उनको काफ़ी लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। कुछ लोग कलर थेरेपी के माध्यम से इसका उपचार जानना चाहते हैं। तो चूंकि लंग्स हमारे हार्ट चक्रा के अंतर्गत आते हैं, तो हार्ट चक्रा
का कलर होता है ग्रीन, तो ग्रीन पिरामिड का पानी पिलाएंगे, उससे हार्ट चक्रा मजबूत होगा। येलो कलर का पिरामिड का पानी पिलाएंगे क्योंकि लिवर एनर्जाइज होगा तो सभी तरह की एलर्जीज में आराम आएगा। और तीसरा, इंडिगो कलर का पिरामिड का पानी पिलाते हैं। क्यों? क्योंकि इंडिगो जो है एक तो नाक को रिप्रेजेंट करता है, जिसको छींकें वगैरह आती हैं, एक तो उसको कवर करेगा। दूसरा, इंडिगो कलर स्पेस एलिमेंट का है, आकाश तत्व का है, और आकाश तत्व का सबसे बड़ा गुण होता है नॉन रेजिस्टेंस, यानी शरीर में कभी भी किसी भी चीज की एलर्जी हो तो आपको इंडिगो पिरामिड का पानी साथ में पीना चाहिए। तो जब आप इन 3 पिरामिड के पानी का सेवन करेंगे तो उससे भी इन बीमारियों में काफ़ी आराम मिलता है। तो दोनों ट्रीटमेंट को आप एक साथ कंबाइंड करके भी यूज़ कर सकते हैं इसकी इफ़ेक्टिवनेस को बढ़ाने के लिए। तो दोस्तों, आपको पहले जो सर्वाइकल की, बैक पेन की, नी पेन की, हेयर फॉल की, नाभि के खिसकने की वीडियोस भेजी थी, उसमें आप सब लोगों का फीडबैक मिला है, जिसमें आप लोगों ने आपको और अपने जिन पर अप्लाई किया उनको हुए फ़ायदे के बारे में भी जिक्र किया है। तो इसी तरह जो आज आपने ट्रीटमेंट सीखा, तो जिनको भी एलर्जिक अस्थमा है या एलर्जिक राइनाइटिस है, उनको इस उपचार को करिए और उसके बाद जो भी फीडबैक है वो हमें देते रहिए। आगे और जानकारी के साथ फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए मैं जगमोहन सचदेवा आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार।